जय जगन्नाथ मु अम्लान नायक एबेकार सबुठ बड़ गुरुत्वपूर्ण लेटेस्ट अपडेट भाई मैंने वर्षा वीडियो देखिए तो टिके रुहतु वर्षा बन्या बात्या कोरोना महामारी को केमी सुरक्षित रहा घरे रहिले एतिक ना ठीक अच्छे आदि घरे रहिला परे भी आपण माने बोरिंग फील करूछंती ताहले आपण मानको ताहले आपण मानको एंटरटेनमेंट पाई अम्लान भाई आ मु गोटे बढ़िया गेमिंग चैनल स्टार्ट करिछु नहीं आसछु स्टार ना हला गेमिंग ओडिशा एई अम्लान भाई को एई वीडियो डिस्क्रिप्शन तळे चैनल टीर ना अम्लान भाई को वीडियो अम्लान भाई को एई वीडियो डिस्क्रिप्शन तळे चैनल टीर लिंक दिया जायछि तापर जय जगन्नाथ मु अम्लान नायक एबेकार सबुठ बड़ गुरुत्वपूर्ण लेटेस्ट अपडेट आपण माने जेमिति देखिबा पई पाउतबे आम ओडिसा रे किछि जिल्ला मानकरे वर्षा आरंभ होईछि वर्षा ठारू अधिक बिजुली वज्रपात घड़घड़ी मध्य होउछि सबुठ बड़ दुखद खबर आज बालेश्वर एवं केन्दुझर दुईटी जिले में 6 जनकर मूल्यवान जीवन मध्य हानि होई बिजुली वज्रपात पूर्व भिडियो में आपण मानक कही कि 1 तारिख पाखर नहीं 4 तारिख पर्यंत जो जो जिला मानक सतर्क सूचना जारी कर से सब जिला मानक प्रबल वर्षा सहित बिजुली वज्रपातर संभावना अधिक अच्छी सेमती देखा मिलूँ ता छड़ा बन्या परिस्थिति आहरी उत्कट होती कि समुद्र बर्तमान पानी टाणुना आहरी 3 ରୁ 4 दिन पर्यंत एमती समस्या देखा मिल पारे तो कौ जिला मानक सतर्क सूचना जारी करा जायछि और कौ जिला मानक आज आसंता काली प्रबल वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी वज्रपात देखा मिलिबो ए सबको जानिबा निश्चित भिडियोटी को शेष पर्यंत देखा सहित भिडियोटी को समस्ते गोटे गोटे लाइक कर दिंतु जो मैंने भी आज नुआ कर चैनल टी आसीथिबे चैनल टी को सब्सक्राइब करके पाखरे आसुवा घंटीर आइकन दबाई दिंतु डेरी नक आरंभ करबा कौन एबे जहाँ किसी लेटेस्ट अपडेट आसूची बालेश्वर एवं केन्दुझर दुईटी जिले में 6 जनकर मूल्यवान जीवन हानि होईची बिजुली वज्रपात जोगु किछि जिला मानकरे वर्षा आरंभ होईची जेमिति कि उत्तर उपकूल ओडिशा दक्षिण आभ्यंतरीण ओडिशा एवं उपकूल ओडिशा रे किछि जिला मानकरे हल्का वर्षा आरंभ होईची किछि किछि जिला मानकरे वर्षार परिमाण टिके अधिक अछि किंतु बिजुली घड़घड़ी वज्रपात मैक्सिमम जगह रे देखिया पई मिलुची जोथि पई कि एमिति अघटन घटिला ता छड़ा पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पूर्वर ही सतर्क कर सारी मुझे मो पूर्व भिडियो कही कि वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी वज्रपात होबार संभावना अधिक अच्छी ता छड़ा आज वर्षार परिमाण टिके वृद्धि पाइबार संभावना अच्छी आज राति काली सकाळ पाखरु तो कौ जिला मानक आज एवं आसंता काली पई सतर्क सूचना जारी करा जायछि प्रबल वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी वज्रपात होबार संभावना अच्छी से सब जिला गुड़िक रहते निहाती जानिकी रखंतु से सब जिला गुड़िक है केन्दुझर मयूरभंज ढेंकानाल अनुगुल कोरापुट कंधमाल मालकानगिरी रायगड़ा एवं गजपति ए 9टी जिला को आज सतर्क सूचना जारी करा जायछि प्रबल वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी वज्रपात होगापी आसंता काली जो जिला मानक सतर्क सूचना जारी करा जायछि से सब जिला गुड़िक है केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर मालकानगिरी एवं गजपति ए सब जिला मानक सतर्क सूचना जारी करा जायछि प्रबल वर्षा देखा मिल पारे आउ बिजुली घड़घड़ी वज्रपात होबार आशंका अच्छी गछ मूल आपण मैंने रुहतु ना घरे रुहतु सुरक्षित रुहतु बन्या परिस्थिति वर्तमान उत्कटपूर्ण अच्छी कारण कौन ना समुद्र वर्तमान पानी टाणु ना एइथिपाई कि आसंता काली पूर्णिमा अच्छी जो कि जुआर आसे आपण समस्त जानती से वर्तमान जल निष्कासित होबार टिके असुविधा सृष्टि होची समुद्र वर्तमान पानी टाणुनी मुख्य जंत्री बा चीफ इंजीनियर कहते आसंता 3 दिन पर परिस्थिति स्वाभाविक होबार संभावना अच्छी तो आमे चाहिबा कि आम ओडिशा रे बन्या परिस्थिति रे शीघ्र सुधार आसू ता छड़ा आपण समस्त गोटे रिक्वेस्ट सतर्क रुहंतु सचेतन रुहंतु और सुरक्षित मध्य रुहंतु आपण एरिया पाणीपागर सूचना कौन अच्छी निहाती गोटे कमेंट रे लिखंतु भिडियोटी भल लगी समस्त पाखक सेयार करंतु समस्त को सचेतन मध्य करंतु ता छड़ा इंट्रो रे आपण प्रथमे जमिति देखिथिबे गेमिंग ओडिशा चैनल को जो प्रमोट करुथिले तांकर वीडियो मु बिना एडिट करके पकईदेली मते टिके मजा लगिला मु भाबुची आपण मानक भी टिके मजा लागिथिबो आ जदी से बाना बाबूंकर ता माने मु तांको बाना बाबू डाके तांका ना एक्चुअली बाना नुहे तांकर ए रो फुटेज जदी आपण मानक भल लागिथिबो निहाती कमेंट रे लिखंतु यस जदी भल न लागिथिबो निश्चित लिखंतु नो जदि येस रो संख्या अधिक आसिला ताले तांको नेकी आ किछि वीडियो आमे तयारी करिबा सेति पई आपण माने निहाती गोटे कमेंट रे लिखंतु शेष पर्यंत वीडियोटी को देखि दिया पई आपण समस्त को पुणी थे वीडियो बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो हैव ए नाइस डे जय जगन्नाथ वंदे मातरम।